लेते, ये रात में मिलना जरूरी था क्या? दिन में मिल लेते, रात में मिलना जरूरी था क्या? ये बिना मतलब का मुलाकात जरूरी था क्या? अरे तुम कहती तो हम अपनी आंखों में बुला लेते तुम्हें। अरे तुम कहती तो हम अपनी आंखों में बुला लेते तुम्हें। बिना मौसम ये बरसात जरूरी था क्या? ये खून के एक एक कतरे से हमने हिंदुस्तान बनाया है। खून के एक एक कतरे से हमने हिंदुस्तान बनाया है। भारत माँ की इज्जत को हमने बलिदान देकर बचाया है। ज्वाला जैसी तपन में भी अपने शरीर को हमने जलाया है। -डिग्री तापमान पर ना जाने कितनी बार खुद को जलाया है। काले घने जंगल में भी हर रात हमने गुजारा है। सोते जागते हर बार हमने खुद को यही समझाया है, दुश्मन चाहे कितने भी हो सबको मार गिराया है। खून के एक एक कतरे से हमने हिंदुस्तान बनाया है। भारत माँ की इज्जत को हमने बलिदान देकर बचाया है। इसी पे अगला लाइन है कि होली दिवाली त्योहार पर घर जाने का मन करता है। होली दिवाली त्योहार पर घर जाने का मन करता है, मगर अपने हर दर्द को हमने दिल में ही दफनाया है। हर बार हमने घर वालों को यही बात समझाया है, एक घर बचाने के लिए तेरा बेटा दूसरा घर छोड़ करके आया है। एक घर बचाने के लिए बेटा तेरा दूसरा घर छोड़ करके आया है। और लास्ट की 2 लाइनें हैं कि अगर मैं कल शहीद हो गया तो मुझे कोई अफसोस नहीं। तेरा बेटा घर में दूसरा शेर पैदा करके आया है। भारत माँ की इज्जत को हमने बलिदान देकर बचाया है। खून के एक एक कतरे से हमने हिंदुस्तान बनाया है। और मैं पुराने जमाने की मोहब्बत चाहता हूँ। ये फेसबुक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप से दूर खतों पर अपनी प्रेम कहानी लिखना चाहता हूँ। मैं पुराने जमाने की मोहब्बत चाहता हूँ। ये फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप से दूर खतों पर अपनी प्रेम कहानी लिखना चाहता हूँ। उसे बाबू सोना छोड़ करके प्रेमिका कहना चाहता हूँ। जब वो मुझसे मिलने आए तो उसे झूम कर नाचते देखना चाहता हूँ। हाँ, मैं पुराने जमाने की मोहब्बत चाहता हूँ। तो कभी चौराहे पर, तो कभी पेड़ के छांव के नीचे, तो कभी मंदिर पर उसका इंतजार करना चाहता हूँ। कभी चौराहे पर, कभी पेड़ के छांव के नीचे, तो कभी मंदिर पर उसका इंतजार करना चाहता हूँ। तो कभी छत पर जब वो कपड़े फैलाने आए तो उसे चुपके से देखना चाहता हूँ। और अगर लग गया मेरे हाथों पर चोट तो उसके आंचल का एक छोटा सा टुकड़ा अपने चोट पर बांधना चाहता हूँ। हाँ, मैं पुराने जमाने की मोहब्बत चाहता हूँ। और ये दूसरी पोएम की क्या लिख दूं कि तू वापस आ जाए। ऐसा क्या लिख दूं कि तू वापस आ जाए। बारिश की पहली बूंद लिख दूं, सूरज की तपती धूप लिख दूं, साथ बिताए पलों को लिख दूं या गुजरे हुए कुछ लम्हों को लिख दूं। ऐसा क्या लिख दूं कि तू वापस आ जा। सागर का वो किनारा लिख दूं या आंखों से बहता जलधारा लिख दूं, सड़क पर फैले पत्तों को लिख दूं या सीने में दफन दर्द को लिख दूं। रात दिन तुझसे बातें करना लिख दूं या मेरे खातिर घर वालों से लड़ना लिख दूं। ऐसा क्या लिख दूं कि तू वापस आ जाए। अब मेरे पास कोई शब्द नहीं है। अब मेरे पास कोई शब्द नहीं है। अपने दर्द को मैं कैसे बयां करूं। रोते रोते मेरी आंखें सूज गई हैं। ऐसा लगता है जैसे मेरी रूह भी मुझसे रूठ गई है। अब तू ही बता, ऐसा क्या लिख दूं कि तू वापस आ जाए। और दूसरा, शादी में जरूर आऊँगा, मैं तेरी शादी में जरूर आऊँगा। तेरे बेवफाई की दास्तान सबको सुनाऊँगा और तुझे अपने हाथों से सजाऊँगा और तुझे मंडप में भी बैठाऊँगा। कुछ इस कदर मैं अपनी मोहब्बत को दफनाऊँगा। मैं तेरी शादी में जरूर आऊँगा और तेरे बेवफाई की दास्तान सबको सुनाऊँगा।
तेरे पसंद गाने पर मैं पूरी रात नाचूंगा, तेरे पसंद गाने पर मैं पूरी रात नाचूंगा, कुछ इस तरह तेरी बेवफाई की दास्तान सुनाऊंगा। और लिखा है कि खाने का निवाला तो मेरे हलक से नीचे जाएगा नहीं, खाने का निवाला तो मेरे हलक से नीचे जाएगा नहीं, मगर जहर समझकर मैं सारा निवाला खाऊंगा, मगर तेरी शादी में मैं जरूर आऊंगा, तेरी बेवफाई की दास्तान सबको सुनाऊंगा। और आगे है कि तूने जो गुलाब के तोहफे दिए थे मुझे, तूने जो गुलाब के तोहफे दिए थे मुझे, उस तोहफे से मैं तेरे बिस्तर को सजाऊंगा। तू पूरी रात गुजारेगी किसी गैर की बाहों में, तू पूरी रात गुजारेगी किसी गैर की बाहों में, ये सोच सोच कर ना जाने खुद को कितनी मौत मैं मारूंगा, मैं तेरी शादी में जरूर आऊँगा, मैं तेरी शादी में जरूर आऊँगा। और लास्ट की 2 लाइनों के साथ इस कविता को यहीं रोकना चाहूँगा कि जब तू 7 फेरे लेगी, जब तू 7 फेरे लेगी, तो अग्निकुंड में मैं अपने दिल को जलाऊंगा, कुछ इस कदर मैं अपनी मोहब्बत का अंतिम संस्कार कर जाऊंगा, मगर मैं तेरी शादी में जरूर आऊंगा, मैं तेरी शादी में जरूर आऊंगा। धन्यवाद।